औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त सारिम मॉनिटर्स की जानिब से इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। ज़िला दादू में खैरपुर नाथन शाह का ये गांव है, शहर है, जहां पर इस वक्त ये पूरी तरह मुकम्मल पानी में डूबा हुआ है और यहां पर रेस्क्यू का अमल जारी है। लोग जो कि फंसे हुए हैं या फिर जो शहर की तरफ ट्रैवल करना चाहते हैं और फिर वापस उनके मकामात, क्योंकि ये जो जितने भी गांव हैं जो पानी के सैलाब में घिर गए, ये जज़ीरा नुमा शक्ल अख्तियार कर गए, तो लिहाजा इन लोग को ट्रैवल करने के लिए अगर ज़रूरत है तो सारी मॉनिटर्स की रेस्क्यू बोट यहाँ पे इनको रेस्क्यू करके ट्रैवल करवा रही है।